हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आए आज घूमने के लिए अपना जंगल। देख सकते हैं आप लोग के आज एक अनोखा चीज़ बताते हैं, वीडियो में बने रहें। ये बेटा है मछली पकड़ रहा है, मछली पकड़ाएगा ना इतना पानी में। दिखाते हैं बीरू, कम कम वीडियो में बने रहें, आपको एक अनोखा चीज़ दिखाते हैं। देख सकते हैं आगे ये जो पानी है हर हमेशा निकलते रहता है यहाँ पर, और एकदम ठंडा रहता है हर हमेशा। अब पहाड़ का पानी देख सकते हैं, ऊपर कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। बीरू पी के दिखा दो, हम शुद्ध पानी है, पी के दिखा दो। एकदम पानी मस्त। ये पानी पीने से खांसी जुकाम जो भी रहता है सब सही होता है, क्योंकि ये जड़ी बूटी का पानी है। पानी पत्थल पत्थल देख सकते हैं, ऊपर तक पत्थल पत्थल है, हर हमेशा निकलते रहता है पानी। जड़ी बूटी बुलाता है, जुकाम खांसी कुछ भी हो इससे सही हो जाता है। बीरू पानी पी के हम दिखा देते हैं। पानी एकदम प्योर पानी है, एकदम मीठा पानी है, पानी में कोई दिक्कत नहीं। देख सकते हैं पूरा नदी है, दिखा दो, ये पूरा नदी है, पानी एकदम सफा कंचन पानी। देखिए ये देखिए इतना सफा पानी में मछली है, आप लोगों को शायद दिखता है, जूम करते हैं। देखिए पत्थल पे की कोशिश किया जा रहा है यहाँ पे मछली। देखिए है ना, छोटा छोटा है, नहीं दिखेगा, भाग गया। इधर भी है। कभी घूमने के लिए आइए, जंगल बड़ी शानदार है, घूमने की जगह मस्त है। जम्मू जिला बाइक से आए, जम्मू जिला में ये मटिया पंचायत में पड़ता है। घूमने का जगह बड़ी मस्त है, हम लोग का पिकनिक यहाँ मनाते हैं। देख सकते हैं पूरा एकदम शानदार जगह, कभी आइए घूमने के लिए इधर। अब इधर ही घूमेंगे, वीडियो के एंड करते हैं।